इसमें ईपीसी का लाइट आ जाती है मीटर में, उस टाइम पिकअप तोड़ देता है। तो देखो अभी लगीच आ गया लाइट, और जैसा 60 के स्पीड तक गया और ईपीसी का लाइट इसमें शो कर गया, और अभी पिकअप नहीं ले रही। 60 के ऊपर गाड़ी जा रही नहीं, फुल एक्सीलेटर दबाया हूँ। ये गाड़ी है वॉक्सवैगन पोलो, पेट्रोल 1.2 लीटर इंजन, और इसमें कस्टमर का कंप्लेन है कि गाड़ी में पिकअप का इशू है, यानी गाड़ी चलाने टाइम में ईपीसी का लाइट आती है मीटर में, उस टाइम इसमें पिकअप तोड़ देती है। तो ईपीसी का लाइट जब आती है, आपका कुछ भी अगर इंजन से रिलेटिव कुछ भी फॉल्ट रहेगा, उस टाइम आपका ईपीसी का लाइट आ जाएगा। जैसे कि आपका इंजन मिसिंग है, मिस फायर कर रही है, उस टाइम आ जाएगा। और कोई अगर वायरिंग वगैरह प्रॉब्लम है सेंसर वगैरह का, तो भी ईपीसी का लाइट लग जाती है। तो अभी हम गाड़ी को चला के भी देखेंगे कितना किलोमीटर चलने के बाद में, और इंजन का आरपीएम है वो कितना रहता है, और जो किलोमीटर की स्पीड है वो कितना रहता है, और किस टाइम में मतलब ईपीसी का लाइट लगता है, वो हमको चेक करना पड़ेगा। और अभी एक बार गाड़ी स्टार्ट करके आपको बता देता हूँ। इसका इंजन भी थोड़ा सा मिसिंग टाइप लग रहा है मुझे जगह पे। अभी गाड़ी चलाने के बाद में पता चलेगा कितना मिसिंग है। गाड़ी स्टार्ट करो, तो देखो थोड़ा इंजन हिल रहा है। स्टार्ट होने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, गाड़ी तो स्टार्ट हो जाती है, और हल्का ये मिसिंग टाइप में लग रहा है। और कस्टमर बोले पहले भी चेक करा चुके हैं, इसका स्पार्क वाला इग्निशन कोयल वगैरह सब चेक हो गया, पर इसका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ। तो अभी इसको टेस्ट ड्राइव लेते हैं। सबसे पहला इसमें ईपीसी का लाइट आ जाती है मीटर में, उस टाइम पिकअप तोड़ देता है। तो देखो अभी लगीच आ गया लाइट, और जैसा 60 के स्पीड तक गया और ईपीसी का लाइट इसमें शो कर गया, और अभी पिकअप नहीं ले रही। 60 के ऊपर गाड़ी जा रही नहीं, फुल एक्सीलेटर दबाया हूँ। तो ये है प्रॉब्लम इसमें। चेकलेट आया, इंजन चेकलेट 1 सेकंड के लिए, और ईपीसी का लाइट वो कंटिन्यू है अभी, और इसके बाद नहीं पिकअप नहीं लेगी गाड़ी। हो सकता है गाड़ी सिग्नल वगैरह पर बंद भी गिर जाएगी। तो मेरे साथ में अभी हो चुका था, एक सिग्नल पे मैंने रुका था तो गाड़ी बंद गिर गया वहाँ पे। तो ये है प्रॉब्लम। और अभी हम इसको स्कैन करते हैं, देखते हैं ईपीसी का लाइट क्यों आ रहा है। तो मैंने गाड़ी बंद नहीं किया है, गाड़ी बंद करेंगे तो ईपीसी का लाइट चला जाएगा। तो अभी गाड़ी मेरा स्टार्ट है, और अभी हम इसको स्कैन करते हैं। तो मैंने स्कैनर कनेक्ट कर लिया है, और अभी VW में जा कर के गाड़ी स्कैन कर लेते हैं। इसमें देखते हैं स्कैनर में क्या क्या फॉल्ट आता है। मुझे तो लग रहा है इसका मिस फायर है ये इंजन, क्योंकि बॉडी पूरी वाइब्रेट हो रही है। तो ये मिस फायर की वजह से ईपीसी का लाइट आ गया, लेकिन ये कौन सी सिलेंडर मिस फायर कर रहा है वो अपने को स्कैनर में मालूम गिरेगा। और मिस फायर क्यों हो रहा है वो मैं आपको बताता हूँ। तो हम जाएंगे इंजन इलेक्ट्रिकल्स में, और रेड DTC। तो आप देख सकते हैं इसमें फॉल्ट आ रहा है। सिलेंडर 2 मिस फायर डिटेक्टेड, और सिलेंडर 3 मिस फायर डिटेक्टेड, और आ रहा है रैंडम मल्टी सिलेंडर मिस फायर डिटेक्टेड, हेड सिलेंडर, यानी जो भी फॉल्ट है मिस फायर की वजह से है। और फ्यूल ट्रिम बैंक 1 सिस्टम टू रीच, यानी जो इसका फ्यूल है वो फ्यूल बहुत ज़्यादा मिल रहा है, उसकी वजह से ये रीच जल रहा है, यानी फ्यूल का जो क्वांटिटी है वो ज़्यादा है। तो अगर लीन रहता तो फ्यूल का क्वांटिटी कम रहता था, तो ये रीच यानी बहुत ज़्यादा इंजेक्टर फ्यूल दे रहा है। इसकी वजह से या तो फिर सिलेंडर जो है इग्निशन कॉइल कोई तो भी बंद है, या तो कोई तो प्लग बंद है, उसकी वजह से क्या हो रहा है फ्यूल जल रहा नहीं, उसकी वजह से भी ये फ्यूल रीच का फॉल्ट आ रहा है। तो अभी हम प्लग खोलेंगे, और प्लग खोलने के बाद में देखते हैं प्लग का क्या कंडीशन है। और देख सकते हैं इसका इंजन कितना ज़्यादा मिसफायर कर रहा है, बहुत ज़्यादा मिसफायर है। तो पहले भी शायद से इसका इग्निशन कॉइल वगैरह खोला हुआ है, क्योंकि नंबर दिया गया है 1 नंबर 2 नंबर 3 नंबर। और अभी हम स्पार्क प्लग खोल के चेक करते हैं। एक बार अभी हम इंजेक्टर का वायर निकाल के चेक करते हैं कौन से सिलेंडर इसका मिसफायर कर रहा है। अभी हमने गाड़ी को बंद करके स्टार्ट किया तो मिसफायर जो कर रहा था वो कम हो गया। अभी सिलेंडर चेक कर लेते हैं एक एक करके निकाल के। तो अभी 1 नंबर का निकालो पहला, चलो आराम से। बहुत ज़्यादा मिसफायर हो रहा है ना, यानी 1 नंबर काम कर रहा है। लगा दो, ये वाला निकालो। 2 नंबर देखो कितना मिसफायर है।
हाँ ये भी मिस फायर हो रहा है। इंजेक्टर आया ना, लगाओ, मोटर से 3 नंबर का निकालो। आगे इंजेक्टर आया है उसका। हाँ हाँ करते। हाँ मिला ना देखो। नहीं, तो 3 नंबर भी निकालने में मिस फायर कर रहा है। और अभी हम चेक करेंगे इसका स्पार्क प्लग। खोलो फटाफट। ए कौन है? ए रहमान। कभी भी 1 नंबर से देने का। तो इसका तो कंडीशन अच्छा दिख रहा है, ये काम कर रहा है अच्छा, क्योंकि ब्लैक नहीं हुआ है। और अगर काम नहीं करेगा तो गिल्ला टाइप रहेगा और ब्लैक भी हो सकता है। तो ये ठीक है। 3 नंबर निकालो, अभी 2 नंबर निकालो। ए कौन है रे, बंद कर। चल भाई, ये भी अच्छा काम कर रहा, थोड़ा सा इसमें ब्लैक है। निकालो, 1 नंबर का निकालो। कभी कभी इग्निशन कॉइल शॉर्ट रहती है, यानी बॉडी को शॉर्ट करना चालू होता है। उस टाइम भी स्पार्क इसका सही से मिल नहीं पाता प्लग को, और उस टाइम भी ईपीसी का लाइट आ जाता है। तो हो सकता है अपने को इग्निशन कॉइल भी डाल के देखना पड़ेगा। अभी उसके लिए अपने को दूसरा गाड़ी लगेगा, क्योंकि एक एक स्पार्क प्लग इग्निशन कॉइल डालने में मुझे बहुत टाइम जाने वाला है। ये है 1 नंबर, और ये बहुत ज़्यादा ब्लैक हो चुका है। तो देखो, बाकी का प्लग बताओ। ये देखो, ये प्लग और वो प्लग में ज़मीन आसमान का फ़र्क दिख रहा है। तो ये जो प्लग है 1 नंबर का, वो सही नहीं काम कर रहा, यानी इसको फ्यूल ज़्यादा मिल रहा है। क्या ये इग्निशन कॉइल का भी प्रॉब्लम नहीं है, इसमें फ्यूल ज़्यादा जा रहा है इस सिलेंडर में, इसकी वजह से ये प्लग ब्लैक हो रहा है, यानी फ्यूल जल नहीं पा रहा है, इसलिए फ्यूल रिच का फॉल्ट आ रहा है। तो अभी हम इसका जो इंजेक्टर है, इंजेक्टर चेक करेंगे, बाहर निकालेंगे और उसका स्प्रे कैसा है वो देखेंगे हम। चलो इंजेक्टर खोलो। तो इंजेक्टर मैंने बाहर ले लिया है, अभी स्टार्टर मार के देखते हैं इसका स्प्रे कैसा दे रहा है। करो, मारो स्टार्टर। नंबर पे ध्यान दो, 1 नंबर कितना ज़्यादा फेंक रहा है। देखो, ऐसा लग रहा है कि पूरा धार लग जाता है वो। बाकी 2 और 3 ठीक है, 1 नंबर बहुत ज़्यादा स्प्रे कर रहा है। तो ये जो भी प्रॉब्लम है, इसका इंजेक्टर का प्रॉब्लम है। तो अभी मैंने एक चालू गाड़ी का इंजेक्टर निकाला हूँ, और इस गाड़ी में भी लगा के देखता हूँ। मुझे तो लग रहा है प्रॉब्लम सोल्व हो जाए, क्योंकि जो 1 नंबर इंजेक्टर है वो बहुत ज़्यादा स्प्रे कर रहा है। और इसका भी इंजेक्टर हमने खोल दिया है, यानी सिर्फ ये पाइप निकालना रह गया है। तो पाइप बहुत मुश्किल से निकलता है, तो हमारा मैकेनिक कुछ तो टूल्स लाने गया है उसको निकालने के लिए। और ये मेरा चालू गाड़ी का है, अभी ये लगा के देखते हैं। तो ये है गाड़ी का, इसको करते हैं साइड में, और ये जो चालू गाड़ी का है ये लगाते हैं। लगाओ इसको। शॉक, ये पाइप में फ़र्क है क्या? थोड़ा बैठ जाएगा शायद से। लगाओ, पहले पाइप लगा के देखो, बैठ रहा है? लॉक हो रहा है क्या? हो गया लॉक? हाँ। आवाज़ तो नहीं आया। सॉकेट लगाओ। और ये है इधर गाड़ी का रख दिया है, तो इसको भी इधर साइड में रख देते हैं। सिर्फ हमने चेक करने के लिए ये लगा रहे एक बार, और मुझे लग रहा है एक इंजेक्टर अगर इसका डालेंगे 1 नंबर वाला तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो एक बार कंफर्म हो जाता है अगर प्रॉब्लम इसका, तो उसके बाद हम नया इंजेक्टर भी डाल देंगे। एक बार स्टार्टर मारो। हाँ एकदम ठीक है, नॉर्मल है, लगाओ इसको। तो इंजेक्टर तो भी मैंने रिप्लेस कर दिया है, और ये है गाड़ी का इंजेक्टर। और अभी गाड़ी को स्टार्ट करके देखते हैं। स्टार्ट करो। गाड़ी स्टार्ट हो गई, इंजन अभी तक स्मूथ है, बिल्कुल स्मूथ है इंजन। अभी जो इसका फॉल्ट कोड आ रहा था वो क्लियर करके एक टेस्ट ड्राइव लेते हैं इसको।
वही फ्यूल ट्रिम बैंक 1 सिस्टम स्टोरेज और सिलेंडर 2 सिलेंडर 3 यही सब आ रहा था। और अभी हम करेंगे इसको क्लियर। तो क्लियर नहीं हो पा रहा, उसके लिए गाड़ी बंद करके इग्निशन ऑन करके फिर क्लियर करना पड़ेगा। नो DTC, क्लियर हो गया फॉल्ट। और अभी इसको एक टेस्ट ड्राइव लेते हैं। तो मैं आया हूँ अभी टेस्ट ड्राइव के लिए, और अभी आप पिकअप देख करके समझ जाओगे कि गाड़ी का परफॉर्मेंस कैसा हो गया। अभी पहले 60 के ऊपर जा रहा नहीं था, और अभी मैं 100 क्रॉस कर लिया। यहाँ पे ब्रिज आ गया, इसकी वजह से मुझे स्पीड कंट्रोल करना पड़ा। ब्रिज सॉरी, ये बस स्टॉप है। तो पिकअप तो आ गया, पिकअप में कोई प्रॉब्लम नहीं है। और EPC का जो लाइट आ रहा था वो भी नहीं आ रहा है। और मैंने 2-3 किलोमीटर भगा के देख लिया हूँ इसको, अभी तक कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आया। और मैं तो पिकअप पहले कुछ भी नहीं था, मुश्किल से 50-60 के स्पीड जा रहा था, और अभी मैंने 100 के आसपास चला गया था। तो कभी भी अगर फॉल्ट आ रहा है, EPC लाइट आ रही है और पिकअप वगैरह प्रॉब्लम आ रहा है, तो हर बार आप इग्निशन कॉइल और प्लग वगैरह चेक ना करते बैठे नहीं तो आप खेलते रह जाओगे। और सही से अगर डायग्नोस करोगे तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। यहाँ तक मैंने देखा हो कि मिसिंग की वजह से लोग हेड भी खोल देते, यानी वाल का काम है, इसकी वजह से मिसिंग कर रहा है। क्योंकि जो इसका फ्यूल ट्रिम जो रीच आ रहा था, उसकी वजह से क्या होता है कि बहुत सारे लोगों को लगता है कि इसका वाल लीक हो गया है और उसकी वजह से सही से इसका सिलेंडर काम नहीं कर रहा। तो हेड खोलेंगे, हेड का काम करेंगे और प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। जबकि हेड का काम कराने के बाद ही प्रॉब्लम भी सॉल्व नहीं होता है, और लास्ट में मालूम पड़ता है कि इसका कुछ और ही प्रॉब्लम था। जैसा इस गाड़ी में इसका इंजेक्टर का प्रॉब्लम निकला, वैसा कुछ और प्रॉब्लम निकल जाता है। तो अगर आप डायग्नोस सही से कर रहे हो तो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है, इतनी बड़ी ये प्रॉब्लम नहीं रहती है। और आपके पास बैकअप में कोई तो भी गाड़ी मांगता है ऐसा, जैसा मैंने अभी दूसरे गाड़ी का इंजेक्टर वगैरह लगा के चेक कर लिया है। या तो फिर आप इंजेक्टर वगैरह जाके मशीन पे चेक करवा सकती हो अगर ऐसा मिसिंग कर रहे तो। ये कस्टमर ने भी पहला इसका इग्निशन कॉइल, स्पार्क प्लग वगैरह सब डाल चुका था वो, और प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ। तो लास्ट में मेरे पास आया और मैं भी थोड़ी देर तक इसमें खेला, लेकिन मुझे समझ में आ गया कि इसका इग्निशन कॉइल और प्लग का प्रॉब्लम नहीं है, इसका जो भी प्रॉब्लम है कुछ और प्रॉब्लम है। तो कभी भी ऐसा प्रॉब्लम आए तो आप सही से डायग्नोस करो, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा।